वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस सब लोग अस्सलाम वालेकुम। रेहान भी है आज की वीडियो में। रेहान भी ये जिद करके बीच में बैठ गया वीडियो के। तो आज हम आपको दिखाएंगे अपने VR बॉक्स एंड VR बॉक्स का रिमोट। ये इसी के लिए ही तड़प रहे। तो चलिए, 2 हैं और एक रिमोट है। तो गाइस जब तक एक रेहान को पकड़ा देते हैं वो, ताकि ये रेहान को रिमोट है। आप ये रिमोट ले लो, ये रिमोट है। रिमोट बाद में दिखाएंगे। जाओ गाइस, नहीं हारा तो आप साइड में हो जाएंगे। आप रेहान बड़ा तंग करता है गाइस। ये वाला लेगा जब तक हम इसकी खोलते हैं। गाइस ये दिख रहा है आपको VR बॉक्स। उल्टा नजर आ रहा है अब? ठीक है, नहीं उल्टा इसलिए नजर आएगा क्योंकि कैमरे सेट है। ठीक है, अब समझ में आया गाइस। थोड़ा सा उधर बैठा है VR बॉक्स। तो गाइस चले इसकी अनबॉक्सिंग करें। यहाँ से निकलेगा, निकल गया है इसमें से। और तो गाइस जैसे कि देख सकते हैं ये खुल गया। अब इसमें VR और ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल ये भी, और ये है वाइप्स। VR के ग्लास लगे हुए ना, अंदर VR के ग्लास लगे हुए, उसके वाइप साफ करने के लिए। ये वेट है और ये ड्राई है। तो गाइस आपको एक चीज़ दिखाऊं, देखें। यहाँ पे हमारे मोबाइल का लोगो दिख सकता है। इसको बंद कर दें। हम इसको खोलेंगे यहाँ से। और गाइस यहाँ पे लगेगा मोबाइल। टक टक ये ऊपर बना हुआ है, यहाँ पे मोबाइल लग के ये जाएगा सीधा अंदर और ये लगेगा। हम फिर इसको एंजॉय करेंगे। तो गाइस अब दूसरा वाला दिखा। इसको रखें आप साइड में और रेहान से पहले ले लें। तो ये रहा नेक्स्ट। रेहान को अब हम ये वाला डब्बा दे देते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है। इसकी वो क्या है? वाइप्स। वाइप्स निकाल लो भाई। मम्मी बड़ा तंग कर रहा है, ये वीडियो भी नहीं बनाने दे रहा। हाँ पहले वाला देखो आप। तो गाइस मैंने जब तक ये खोल दिया VR 1 2 3 इसके साथ कुछ भी नहीं आया था। ये बिल्कुल एम्प्टी था। और इधर से मोबाइल कैसे लगता है वाला ये वाला बड़ा चिल्ला के लूँ बड़ी। इधर से खुलेगा ये। गाइस ये ऐसे खुलता है। खोलू के ना खोलूं? खुल गया। यहाँ पे लगेगा हमारा मोबाइल। तो उसके बाद ये हो जाएगा बंद। उसके बाद यहाँ से आप लेंस भी सही कर सकते हैं। अरे भाई, उसके बाद आप लगाएंगे इसको, फिर मजे लेंगे। तो गाइस मैं भी लगा के दिखाता हूँ। दिखाना गाइस। हाय, आप मुझे दिख रहे हैं? हाय हाय हाय। बचाओ बचाओ गाइस ऐसे। और फिर नेक्स्ट है ये रिमोट। री ये रेहान लगा रहा है। रेहान लगाने की कोशिश कर रहा है। रेहान को लगा देते हैं। नहीं लगा रहा, डर रहा है। तो गाइस रिमोट तो दिखाओ गाइस को। ये रिमोट है VR का। तो गाइस यार हम आपको चलाने सिखाते हैं रिमोट। मोबाइल ही नहीं है हमारे पास, मतलब मोबाइल इधर लगा हुआ है और दूसरा मोबाइल गया हुआ है। मतलब वो डैडी का मोबाइल है, वो गया हुआ है। रिमोट है इसमें से, देखे यहाँ पे सारे बटन्स भी हैं। तो गाइस कंट्रोल करना आपको सिखाऊं, लेकिन जब मोबाइल आएगा जब सिखाएंगे। नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट। तो गाइस ये बड़ा तंग कर रहे हैं। तो गाइस मिलेंगे अगले। फेंक दिया डब्बा, गया डब्बा। तो गाइस हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट व्लॉग में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।